दुनिया में सबसे ज्यादा वजन किसने उठाया? किसी वेट लिफ्टर ने? नहीं। सबसे ज्यादा वजन उस माँ ने उठाया जिसका बच्चा मिनी ट्रक के नीचे दब गया था। अपने बच्चे की जान बचाने के लिए कुछ ही सेकंड में उस माँ ने मिनी ट्रक को उठा दिया। जिसमें 20 किलो वजन उठाने की हिम्मत नहीं थी, उसने कई गुना भारी ट्रक उठा दिया। इसका जवाब साइंस के पास भी नहीं है कि वो माँ कैसे कर गई, लेकिन माँ ने ठान लिया था कि मुझे अपने बच्चे को बचाना है और वो बचा। मेरी आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है, लाइक के लिए नहीं कहूँगा, बस एक बात कहूँगा कि अपने दिल पर हाथ रखकर उस माँ को उस हर चीज़ के लिए धन्यवाद दीजिएगा जो उसने आपके लिए किया है।